So good morning everyone. Let's start the topic for the day today. Today we'll understand about the rules of debit and credit. Okay, that means we will understand there are three basic accounts: real account, nominal account and personal account. And for your information, I must tell you that if you want to make general entries, if you want to make transactions general entries, then you must understand these rules. And there are actually two ways of doing it. Traditional approach, if I can say, that is traditional approach for T, okay? Traditional approach for that is for T, and one is modern approach, right? But in this case, today I'll let you know that how can you just make the entries from the real account, okay? Like we will understand the real account today, and then we will understand, after understanding the real accounts, nominal accounts and personal accounts, then we'll come to traditional and modern approaches, okay? So that there is no confusion in learning the entries. Now let's begin with this. Now for understanding and learning general entries, I want to explain you just three things. There are three rules for these three accounts, okay? So these three rules you have to learn, but don't worry, you will be able to learn very easily, because I will explain you the meanings of these three accounts in a much detail and very easy way, so that you will be able to learn everything. Now if we come to real account, we see over here that debit what comes in and credit what goes out. इसका मतलब पहली बात, एक चीज हमें समझनी है कि हम जो भी जनरल एंट्रीज बनाते हैं या जो भी ट्रांजेक्शन बिजनेस में होती है, वो हमेशा हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हम मैनेज करते हैं, राइट? फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने बोला कि मोहन इज अ ओनर ऑफ द बिजनेस, राइट, एंड हिज बिजनेस इज से इलेक्ट्रॉनिक्स, ओके? नाउ अब हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स किसका बनाएंगे? इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस ऑफ मोहन, राइट? सो वी हैव टू ऑलवेज थिंक फ्रॉम द बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू. दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट इन मेकिंग द जनरल एंट्रीज. यहाँ स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से एंट्रीज बनाए, जो कस्टमर है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से या सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से. नो, neither from the seller point of view nor from the buyer point of view, only from the business point of view. That means hamara business jo kar raha hai uske bare mein hi aapko batana hai, uske bare mein hi entry karni hai, uske point of view se entry karni hai, right? Now ab hum start karte hain. To real account ka matlab kya hai? Debit what comes in the business and credit what goes out of the business, okay? That means us cheez ko debit karo jo business ke andar aa rahi hai, और उस चीज को क्रेडिट करो जो बिजनेस से बाहर जा रही है, ओके? सेकंड अमाउंट हमारा आता है, अकाउंट हमारा आता है नॉमिनल अकाउंट. नॉमिनल अकाउंट बेसिकली होता है अबाउट, ये रियल अकाउंट जो होता है एसेट्स के लिए होता है, ओके? नॉमिनल अकाउंट आपके एक्सपेंसेस और गेन्स के लिए होता है, राइट? इसका फॉर्मूला क्या होता है? डेबिट ऑल एक्सपेंसेस ऑफ द बिजनेस एंड क्रेडिट ऑल गेन्स ऑफ द बिजनेस. इफ यू विल एबल टू अंडरस्टैंड, तो हम हर बार बिजनेस को यूज कर रहे हैं, इससे आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो जनरल एंट्रीज को करने में. इसमें जनरली स्टूडेंट सबसे ज्यादा गलती करते हैं जनरल एंट्रीज बनाने में, क्योंकि उनको ये पता नहीं चलता कि जनरल एंट्री का पॉइंट ऑफ व्यू क्या होगा, कस्टमर की सेलर, ओके? सो इसलिए हमें हमेशा ध्यान रखना है कि बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें सारी चीजें करनी है. अब बिजनेस के सारे एक्सपेंसिस क्या करेगी? डेबिट. और बिजनेस सारे गेन्स को क्या करेगी? क्रेडिट. सो डेबिट ऑल एक्सपेंसिस एंड क्रेडिट ऑल गेन्स. Now if we come to next point, then we have personal account. Personal account means जो भी आपसे सामान खरीद रहा है या जिसको आप सामान बेच रहे हो, any person, okay? इसमें भी तीन तरह की चीजें होती हैं, but we'll discuss it after finishing the real account. Now इसका formula क्या होता है? Debit the receiver and credit the giver. Now debit the receiver and credit the giver. Receiver means who is receiving from the business, and giver means who is giving to the business. Okay. Now next. Now I have tried to make it little bit interesting for you. See, आप कोई भी example ले लो. Suppose I say that Mr. Mohan, Mr. Sumit कोई business run कर रहे हैं electronic का, right? Electronic का business run कर रहे हैं, तो उसमें इतनी सारी transactions होंगी. Traveling की transaction हो सकती है, transport की हो सकती है, money related transactions हो सकती हैं, goods की हो सकती है, salary related हो सकती है, payment issues हो सकते हैं, purchase and sale हो सकती है, right? तो इन सब transactions को classify करने के लिए कि कौन सी transactions कौन से account में जाएंगी,
इसलिए ये क्लैरिफिकेशन हुआ है रियल अकाउंट का, नॉमिनल अकाउंट का एंड पर्सनल अकाउंट का, जिससे कोई भी अकाउंटेंट इन तीनों इन सब ट्रांजेक्शन को क्लासीफाई कर पाए कि कौन सी ट्रांजेक्शन आपके किस अकाउंट में जा रही, कौन सा आइटम किस अकाउंट में जाएगा। इससे क्या होता है, सिंप्लीफिकेशन हो जाता है। यू कैन सिंप्लीफाई योर जनरल एंट्रीज एंड यू कैन सिंप्लीफाई द ट्रांजेक्शन ऑल्सो, अदरवाइज इट बी अ क्लस्टर ऑफ ट्रांजेक्शन एट द बिजनेस एंड बिजनेस विल नॉट बी एबल टू एनालाइज द फाइनेंशियल पोजिशन एंड द फाइनेंशियल परफॉर्मेंस। सो दैट इज वेरी इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जो भी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं बिजनेस के अंदर, उन ट्रांजेक्शन को आप क्लासीफाई कर सको और उन आइटम्स को क्लासीफाई कर सको इन टू डिफरेंट अकाउंट, रियल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट या पर्सनल अकाउंट, राइट। बेसिकली ये हमारी ट्रेडिशनल अप्रोच होती है। नाउ इफ यू टॉक ऑफ रियल अकाउंट, जैसे मैंने आपको बताया दो अप्रोचेज हैं, तो अगर हम मॉडर्न अप्रोच की बात करते हैं तो हमें तीनों अकाउंट्स पढ़ने पड़ेंगे। जैसे रियल अकाउंट में तीन चीजें होती हैं, एसेट अकाउंट, लायबिलिटी अकाउंट एंड इक्विटी अकाउंट। एसेट अकाउंट बेसिकली वी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस वीडियोस, जो भी हमारे एसेट्स होते हैं लाइक कैश, अकाउंट रिसीवेबल, बिल्डिंग, राइट। लायबिलिटी अकाउंट्स में जो आपको अमाउंट पे करना है टू थर्ड पार्टी को, द अमाउंट और द लीगल ऑब्लिगेशन व्हिच बिजनेस हैज टुवर्ड्स द थर्ड पार्टीज, लाइक वेजेस पेबल, अमाउंट पेबल, सैलरी पेबल, इनकम टैक्स पेबल, द अमाउंट व्हिच इज टू बी पेड टू थर्ड पार्टीज। इक्विटी अकाउंट में बेसिकली आपकी आती है जो आपकी सेविंग्स होती है, रिटेन अर्निंग्स होती हैं। बेसिकली रिटेन अर्निंग्स का मतलब होता है, रिटेन अर्निंग्स मींस एक्यूमुलेटेड अर्निंग्स ऑफ द बिजनेस सिंस द इंसेप्शन ऑफ द बिजनेस। जब से बिजनेस स्टार्ट हुआ आपने कितना अक्यूमुलेट प्रॉफिट कर लिया है, इट इज बेसिकली नोन एज रिटेन अर्निंग्स, और यू कैन से एक्यूमुलेटेड अर्निंग्स ऑफ द बिजनेस सिंस द इंसेप्शन और द कमेंसमेंट ऑफ द बिजनेस। और दूसरी चीज, इसके अंदर एक कैपिटल अकाउंट आता है, कितना अमाउंट ओनर्स ने इन्वेस्ट किया है इनटू द बिजनेस। सपोज सुमित इन्वेस्टेड रुपीज 90,000 इन द बिजनेस, सो 90,000 क्या है उसका कैपिटल अकाउंट। एंड उसने रिटेन अर्निंग्स, लेट से ही स्टार्टेड द बिजनेस इन 1965 एंड टिल 2024 ही हैड 50 लाख रुपीज और से 100 लाख रुपीज, सो दिस विल बी कंसिडर्ड एज अक्यूमुलेटेड अर्निंग्स और द रिटेन अर्निंग्स। Now, अब हम बात करते हैं, जैसे मैं आपको बताया था कि दो अप्रोचेस होती है, मॉडर्न अप्रोच एंड ट्रेडिशनल अप्रोच। लेकिन इस पर्टिकुलर वीडियो में, इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम क्या डिस्कस करेंगे, आज सिंपल सिर्फ एक चीज, ट्रेडिशनल अप्रोच, वो भी रियल अकाउंट। ठीक है, वी आर डिस्कसिंग द ट्रेडिशनल अप्रोच ऑफ द रियल अकाउंट। अब लेट्स कम टू द रियल अकाउंट फास्ट। अब इसमें क्या होता है, इससे ही हम जनरल एंट्रीज करेंगे ट्रेडिशनल अप्रोच से, राइट। मैं आपको दोनों अप्रोचेस बताऊंगा, आपको जो अच्छी लगे आप उसमें से कर सकते हैं। पहले आप इससे सीख जाइए, फिर आपको अच्छा लगेगा एंड आई नो यू विल बी एंजॉइंग द एंट्रीज, मेकिंग द एंट्रीज, यू विल रियली लव इट। नाउ सी, रियल अकाउंट में क्या होता है, डेबिट में किस चीज को करना है, जो बिजनेस के अंदर आ रही है, डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट। दिस रूल इज एप्लीकेबल टू ऑल द एसेट्स ऑफ द बिजनेस। ट्रेडिशनल अकाउंट के अंदर, ट्रेडिशनल जो अप्रोच होती है हमारी, उसके अंदर जो रियल अकाउंट होता है उसमें सिर्फ हम एसेट्स को ही एप्लीकेबल करते हैं, उसमें आपका लायबिलिटी साइड या ओनर इक्विटी साइड नहीं आएगा, वो हमारी मॉडर्न अप्रोच हो जाती है। ठीक है, सो इसलिए हम जब रियल अकाउंट करेंगे वो भी ट्रेडिशनल अप्रोच से, तो हमें सिर्फ एप्लीकेबल करना है इस रूल को टू द एसेट्स ऑफ ऑल द बिजनेस, टू ऑल द एसेट्स ऑफ द बिजनेस, मतलब जितने बिजनेस के सारे जो भी एसेट्स हैं उस पर कौन सा रूल एप्लीकेबल होगा, ओनली द रियल अकाउंट। ऐसे कैश रियल अकाउंट एसेट है, करंट एसेट है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, व्हाट इज करंट एसेट, व्हाट इज फिक्स्ड एसेट, यू कैन चेक आउट द प्रीवियस वीडियोस। देन लैंड एंड बिल्डिंग, ये हमारी क्या है, फिक्स्ड एसेट, बिकॉज इट विल प्रोवाइड यू बेनिफिट फॉर मोर देन एन ईयर। प्लांट एंड मशीन, अगेन फिक्स्ड एसेट, फर्नीचर, फिक्सचर्स, ट्रेडमार्क्स, ट्रेडमार्क्स बेसिकली इंटेंजिबल एसेट, ओके, वी विल डिस्कस इट क्या होता है ये। नाउ आज हम सिर्फ रियल अकाउंट कर रहे हैं, तो हम रियल अकाउंट के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। रियल अकाउंट्स आर द अकाउंट्स रिलेटिंग टू द एसेट्स एंड लायबिलिटीज इंक्लूडिंग द कैपिटल अकाउंट ऑफ द ओनर्स। अगर कोई आपसे एग्जाम में पूछता है व्हाट इज रियल अकाउंट, तो यू जस्ट कैन नॉट यू नो बाइफरकेट द थिंग्स की ट्रेडिशनल अप्रोच के अंदर ये होता है, मॉडर्न अप्रोच के अंदर ये होता है। यू सिंपली राइट द डेफिनेशन, रियल अकाउंट्स आर द अकाउंट्स रिलेटिंग टू द एसेट्स लायबिलिटीज एंड द कैपिटल अकाउंट ऑफ द ओनर्स। इसमें आपकी सारी एसेट्स आ जाती हैं, लायबिलिटीज आ जाती हैं एंड कैपिटल अकाउंट आ जाता है, राइट। नाउ रियल अकाउंट्स बेसिकली परमानेंट अकाउंट्स होते हैं।
बिकॉज कैपिटल परमानेंट है बिजनेस में जो आपने लगाई है, एसेट्स आपके परमानेंट है, ठीक है, एसेट्स भी आपके यूज होते जा रहे हैं एंड परमानेंट है, आपको कोई इंटेंशन नहीं है दैट यू वांट टू सेल दीज एसेट्स, यू आर नॉट बाइंग इट फॉर सम फॉर शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, यू आर बाइंग इट फॉर फ्यूचर यूज. सो बेसिकली ये हमारे परमानेंट अकाउंट्स होते हैं. और लाइबिलिटी भी अगर आप कहें तो सैलरी जो पेबल है, इनकम टैक्स पेबल, दीज आर एक्चुअली पेबल एट एवरी ईयर. ओके, सो दे आर परमानेंट अकाउंट्स बिकॉज दे आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन अकाउंटिंग ईयर टू अनदर. सी, यू ट्रांसफर द बैलेंसेज ऑफ दीज अकाउंट्स, ऑफ दीज अकाउंट सॉरी, यू ट्रांसफर द बैलेंसेज ऑफ दीज अकाउंट्स टू द नेक्स्ट ईयर. सपोज इन दिस ईयर ऑफ 2023 यू परचेज एसेट्स ऑफ 3 लाख, एंड एट द एंड ऑफ द ईयर यू हैव एसेट्स रिमेनिंग से 2,50,000. So we'll transfer this amount of 2,50,000 to the next year. That means you carry forward the closing balance of the accounts to the next accounting period or the year. इसमें हमारे दोनों assets आ जाते हैं, tangible भी and intangible भी. Now tangible and intangible क्या होता है? Tangible accounts होते हैं those assets which have physical existence, which you can touch and you can see, right? They are physically present. Like building, cash, stationery, inventory, these all are the assets. Inventory means stock. जैसे बोस किसी का grocery business है, तो उसमें inventory क्या होगी? Milk, bread, right? Fruits, vegetables, तो ये चीजें होती है, right? So basically ये इनकी physical presence है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Tangible real accounts. Intangible, they do not have physical presence, they cannot be touched, but they can be measured in terms of money, and they always have value. Like goodwill, patent, copyright, trademark. Okay. Like suppose आप हल्दीराम की बात करते हैं, या फिर we take up any example, say any brand which has a goodwill. Like if we suppose I am taking हल्दीराम, it has a strong and MDH मसाले, you know, remember all this all, right? So these brands or many other different brands like May and all these brands, they have their own goodwill in the market. And obviously something which has a goodwill in the market has more value. So you cannot say that if you cannot touch these or if they not have any presence, physical presence, so they are not assets. They are assets because they are adding value to your business. So इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? Intangible real accounts, right? Now let us understand the basic transaction which happens in the business. Okay, transaction means any events which are happening in the business, and let us understand that how we do the simple transaction journal entry, right? So, आज हमने लिया है फर्स्ट ट्रांजेक्शन. सपोज बिजनेस के इलेक्ट्रॉनिक्स का बिजनेस ले लेते हैं, उसमें आपको सपोज फर्नीचर खरीदा है ओनर, ठीक है, बिजनेस से फर्नीचर खरीदा है. एंड रिमेंबर वी हैव टू थिंक फ्रॉम बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू, राइट? नाउ फर्नीचर परचेज फॉर ₹30,000 कैश. कोई भी ट्रांजेक्शन करने से पहले ऑलवेज थिंक ऑफ द टू एस्पेक्ट्स ऑफ द बिजनेस, बिकॉज इफ यू नो अबाउट द डबल एंट्री सिस्टम, दैट मीन्स our transaction will impact two sides of the same account, different account, sorry, two sides of the different accounts. Like one side will be debit, other will be credit. So always there are two effects, two aspects or effects, dono keh sakte ho aap. Ek transaction do accounts pe effect dalegi hi dalegi, at least teen pe bhi dal sakti hai, but do par to dalegi hi dalegi. Do accounts honge, wo same bhi ho sakte hain, different bhi ho sakte hain, right? So let's start with this. इसमें दो चीजें आपको, इसको मत देखिए, नीचे का जो पोर्शन है उसको मत देखिए, ट्राई टू सॉल्व इट ऑन योर ओन. सपोज आज हम जनरल एंट्री बनाएंगे, राइट? सो आप इस ट्रांजेक्शन को पढ़िए ध्यान से. फर्नीचर परचेस्ड, एक पर्टिकुलर एक्सपेक्ट हो गया, दैट मीन्स एक चीज क्या हो गया, फर्नीचर खरीदा गया. सो राइट डाउन फर्नीचर ओवर हियर, ठीक है. उसके बाद चीजें, नेक्स्ट चीज क्या हुई है, कैश दिया गया है. सो लाइक द नेक्स्ट थिंग, कैश ओवर हियर, राइट? नाउ When you've written cash over here and furniture over here, that means दो चीजें क्या है इसमें, furniture and cash. Now अब आपको identify करना है ये क्या है दोनों. ये दोनों ही assets हैं, because ये हम पहले discuss कर चुके हैं assets क्या होते हैं, right? और आज हम बिल्कुल simple basic करेंगे, जिससे देखिए आपको concept जो है बिल्कुल clear हो जाए. अगर ये simple entries आपको करनी आ जाती हैं, तो जो आगे जो difficult entries होती हैं, वो आपके लिए बिल्कुल easy हो जाएंगी, right? Now asset account का मतलब क्या हो गया, फर्नीचर आपका एसेट अकाउंट है और कैश भी आपका एसेट अकाउंट है, दैट मींस दोनों ही एसेट है.
ठीक है, एक शॉर्ट टर्म एसेट है, एक लॉन्ग टर्म एसेट है। फर्नीचर आपका लॉन्ग टर्म है और कैश आपका शॉर्ट टर्म है, बट इसमें कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा शॉर्ट टर्म है या लॉन्ग टर्म है। इसमें आपको बस ये पता करना है व्हाट इज इट, ये क्या है। तो मैंने आपको बता दिया दीज बोथ आर एसेट्स, राइट। अब आपको ये पता होना चाहिए एसेट कहाँ फॉल करते हैं। ऑल द एसेट्स फॉल इनटू द कैटेगरी ऑफ रियल अकाउंट्स, ठीक है। सो दे आर दे फॉल इनटू द रियल अकाउंट। आपने रियल अकाउंट यहाँ लिख दिया, ठीक है। नाउ रियल अकाउंट का फॉर्मूला बताइए मुझे। व्हेन यू कम टू नो इट इज रियल अकाउंट्स का फॉर्मूला बताइए मुझे। डेबिट व्हाट कम्स इन एंड क्रेडिट व्हाट गोज आउट, दैट मींस डेबिट व्हाट इज कमिंग इनटू द बिजनेस एंड क्रेडिट व्हाट इज गोइंग आउट ऑफ द बिजनेस। Now, let us understand what is coming in, what is going out. Come to the transaction again now. Furniture purchase for rupees 30,000 cash. इसका मतलब क्या है कि फर्नीचर किसने खरीदा है। यहां पर अगर आगे कुछ नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब कौन कर रहा है, बिजनेस। सो बिजनेस परचेज फर्नीचर फॉर कैश रुपीज 30,000, राइट। सो दैट मीन्स वॉट इज कमिंग इन टू द बिजनेस, फर्नीचर। फर्नीचर इज कमिंग इन टू द बिजनेस, राइट। So, आप यहाँ क्या लिखेंगे, फर्नीचर अकाउंट को क्या करेंगे, डेबिट, बिकॉज क्या आ रहा है बिजनेस के अंदर, फर्नीचर, ठीक है। फर्नीचर अकाउंट को डेबिट कर दिया हमने। नाउ अब आ जाइए कैश अकाउंट पे। कैश जो मुझे बताएंगे, जो कैश है वो आ रहा है बिजनेस में कि जा रहा है। कैश इज गोइंग आउट ऑफ द बिजनेस और कमिंग इन टू द बिजनेस, कैश इज गोइंग आउट ऑफ द बिजनेस, ओके। सो आई एम सॉरी ओवर हियर, देयर इज सम मिस्टेक। क्रेडिट व्हाट कम्स, क्रेडिट व्हाट गोज आउट है, ठीक है, ओ यू टी आउट, स्मॉल मिस्टेक। सो क्रेडिट व्हाट गोज आउट, ओके, यू हैव टू राइट इट, क्रेडिट व्हाट गोज आउट, राइट, क्रेडिट व्हाट गोज आउट, राइट। सो जस्ट करेक्ट इट, डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट। नाउ सो इट इज पेड आउट इन कैश, दैट मीन्स कैश इज गोइंग आउट ऑफ द बिजनेस, बिकॉज बिजनेस ने फर्नीचर जब खरीदा तो फर्नीचर तो बिजनेस में आ रहा है बट कैश बाहर जा रहा है, दैट मीन्स कैश इज गोइंग आउट ऑफ द बिजनेस। सो यू विल क्रेडिट द कैश अकाउंट, ओके। सो अब एंट्री क्या बन जाती है, फर्नीचर अकाउंट डेबिट, कैश अकाउंट क्रेडिट। लेकिन अब अकाउंटिंग में बहुत इंटरेस्टिंग चीज है कि जो भी चीज हम क्रेडिट करते हैं ना, उसको हम टू लिख के दिखाते हैं। जब हम नीचे टू लिखते हैं, इसका मतलब ऑटोमेटिकली उसको हम क्या बोल रहे हैं, क्रेडिट। और डेबिट हम डायरेक्ट लिख देते हैं डीआर, और नीचे हम जो क्रेडिट लिखते हैं वो हम कैसे लिखते हैं, टू दिखाते हैं, वी प्रेजेंट इट बाय द वर्ड टू, ठीक है। सो व्हाट यू विल राइट, फर्नीचर अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। सो व्हाट व्हाट इट शोज दैट द एंट्री विल बी फर्नीचर अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। आई होप यू एंजॉयड इट एंड यू हैव लर्न समथिंग अबाउट इट। बेसिकली दिस वीडियो इज फॉर दोस्ट actually who actually don't have the basic knowledge and are finding very difficult, like some students sometimes are from commerce background, they understand things because they have learned it earlier, but science students, art students, they find very difficult to learn accounting, so they will help them also, okay. Now second transaction lete hain hum aaj ki, sold goods for cash rupees 40,000. again आपको दो चीजें देखनी है, टू एस्पेक्ट्स ऑफ अ ट्रांजेक्शन, दो चीजें लेनी है आपने। एक तो आपने लेनी है सेल्स, क्या चीजें दो हुई हैं, नॉट जस्ट हाइड दिस सॉल्यूशन एंड यू जस्ट सिंपली राइट ओवर हियर टू थिंग्स विच यू कैन सी इन द ट्रांजेक्शन। गुड्स बेचे गए हैं, आगे कुछ नहीं लिखा है, दैट मीन्स किसने बेचा है, बिजनेस। सो बिजनेस सोल्ड गुड्स फॉर कैश रुपीज 40,000। सो बिजनेस ने गुड्स बेचा, दैट मीन सेल गुड्स हुई है एंड दूसरा कैश हुआ है। तो सेल गुड्स हमारा, आप देखिए अगेन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, अभी हम ट्रेडिशनल अप्रोच ही कर रहे हैं, राइट। सी सेल ऑफ द गुड्स और कैश, सेल ऑफ द गुड्स क्या है, गुड्स के हमारे क्या है बेसिकली, सेल ऑफ परचेज आप छोड़िए अभी, गुड्स क्या होते हैं हमारे, जो इन्वेंट्री है वो क्या है, हमारी एसेट है, राइट। गुड्स हमारी क्या है, एसेट है, और कैश भी हमारी एसेट है, राइट। सेकेंड पॉइंट, ऑल द एसेट्स फॉल इन टू द कैटेगरी ऑफ रियल अकाउंट्स, राइट। ऑल द कैश फॉल इनटू द कैटेगरी अगेन ऑफ रियल अकाउंट्स, अगेन इट इज वेरी इजी। नाउ दैट मींस डेबिट व्हाट कम्स इन एंड क्रेडिट नॉट इज द राइट थिंग ओवर रिटर्न ओवर हियर, बाय मिस्टेक आई हैव रिटन दैट इन अ प्रिंटिंग मिस्टेक, ओके। सो डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट, ये बिजनेस का रूल है, सारे रियल अकाउंट्स इसी रूल पर बेस्ड होंगे, राइट। पहले आपको पता लगाना है ये एसेट है या नहीं, अगर एक बार पता चल जाता है कि इट इज एन एसेट, दैट मींस इट इज अ रियल अकाउंट।
और रियल अकाउंट है तो कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, डेबिट व्हाट कम्स इन क्रेडिट व्हाट गोज आउट। अब यहां पर आप मुझे बताइए कि बिजनेस से बाहर क्या जा रहा है, गुड्स, बिजनेस सोल्ड गुड्स फॉर कैश, मतलब बिजनेस से बाहर क्या जा रहा है, गुड्स, मतलब बिजनेस ने गुड्स को सेल कर दिया, ठीक है, और इसका मतलब हम क्या करेंगे, इस चीज को क्रेडिट करना पड़ेगा, हमें उन गुड्स को क्रेडिट करना पड़ेगा जो बाहर जा रहे हैं। सो कैरेट द गुड्स अकाउंट, राइट। अब कैश बिजनेस के अंदर आ रहा है बिकॉज आप किसी को सामान बेचते हो तो उससे आपको पैसे मिलते हैं, ठीक है। सो जब आपको पैसे मिलते हैं दैट मीन्स आपको कैश मिला, किसने लिया वो कैश, बिजनेस ने। सो यहाँ पर कैश इज कमिंग इन टू द बिजनेस एंड ये रियल अकाउंट है बिकॉज ये एसेट है, तो इसमें रूल कौन सा अप्लाई होगा, रियल अकाउंट का, राइट। सो कैश इज कमिंग इन टू द बिजनेस दैट मीन्स डेबिट वॉट कम्स इन, सो डेबिट द कैश अकाउंट, यू कैन सी ओवर हियर द एंट्री, डेबिट द कैश अकाउंट एंड क्रेडिट में व्हाट यू विल राइट, सेल्स अकाउंट। अब हम सीआर तो नहीं लिखते, क्रेडिट तो नहीं लिखते डायरेक्टली, हम क्या लिखते हैं, टू लिखते हैं, तो कैश अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट। आई होप यू अंडरस्टूड दिस ट्रांजेक्शन एंट्री इन अ वेरी गुड वे। नाउ ट्राई टू सॉल्व अदर प्रॉब्लम्स ऑफ विच आर ओनली ऑफ द एसेट ट्रांजेक्शंस, कोई भी अदर एसेट्स हैं जैसे कि परचेज गुड्स फॉर कैश रुपीज 40,000 होता तो हम क्या एंट्री करते, तो हम इसकी उल्टी एंट्री कर देते, विल रिवर्स द एंट्री कि गुड्स अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमें समझनी है, अगर सपोज यहाँ परचेज और सेल्स आ जाए तो हम यहाँ क्या दिखाएंगे, आप कहोगे कि इसमें तो गुड्स लिखना चाहिए मुझे, कैश अकाउंट डेबिट टू गुड्स अकाउंट लिखना चाहिए, बट नहीं, हमें ये तो पता होना चाहिए कि गुड्स सेल हुए हैं कि परचेज हुए हैं। दैट इज वाई हमें बहुत जरूरी है मेंशन करना कि सेल ऑफ गुड्स, यू कैन राइट ओवर हियर सेल ऑफ गुड्स, लेकिन जब आप परचेज करेंगे तो क्या लिखेंगे, परचेज अकाउंट ऑफ, परचेज ऑफ गुड्स अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट, समझ आया। सो जो भी एंट्री हम करते हैं उसमें हमें ध्यान रखना है कि अगर हम परचेज कर रहे हैं तो हम परचेज ऑफ गुड्स लिखते हैं, अगर हम सेल कर रहे हैं, बिजनेस अगर सेलिंग कर रहा है तो हम क्या लिखते हैं, सेल ऑफ गुड्स अकाउंट। सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। एंड सेकेंडली हम खाली गुड्स नहीं लिखते हैं, वी राइट परचेज ऑफ गुड्स और सेल ऑफ गुड्स, एंड गुड्स इसमें साइलेंट होता है, ठीक है। सो दिस वी हैव फिनिश्ड टिल टुडे, वी हैव डिस्कस्ड द रियल अकाउंट ओनली एंड वी हैव लर्नड हाउ टू मेक एंट्री, जनरल एंट्री ऑफ ट्रांजेक्शन विच इंक्लूड ओनली द एसेट्स। ओके, हम बिल्कुल बेसिक से कर रहे हैं कि जिसको जो भी प्रॉब्लम है जनरल एंट्रीज में वो अच्छे से उसको कर पाए, बिकॉज जनरल एंट्रीज काफी ज्यादा मार्क्स की आती है, 11th स्टैंडर्ड में भी एंड कॉमर्स में, बी कॉम बीबीए में भी आती हैं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। नाउ इफ यू लाइक दिस वीडियो काइंडली डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, थैंक यू।